अलग लेता है, ठीक है। जो ड्राइव करता है उसका जो है कॉन्फिडेंस अलग होता है। जैसे मैं भी अबे कुछ नहीं है। बात बताऊँ, जब बचपन में ये लेने जाते थे ना पाकिस्तान में, 20 रुपए 30 रुपए रखते थे, बोलते थे ये ले जाओ घर, पियो, पीने के बाद खाली लेकर वापस आओ। लेकिन यहाँ में दुबई में ऐसा नहीं है, इसको पियो, पीने के बाद इसको डस्ट में फेंक दो। भाई गाड़ी साफ़ कर रहा है, देखें लगा हुआ है फ्रेंड्स। और अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह ताला की रहमत, शुक्र और करम के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करता हूँ। अभी तक जिस भाई ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें। फ्रेंड्स वेलकम टू। सुबह हम लोग गए थे हॉट एयर बलून पर काम पे, तो अभी और जो हमारा बलून था ना वो मिडल ऑफ डेजर्ट में चला गया था, तो इस वजह से आप देख सकते हैं ये गाड़ी की कंडीशन है। और ये भाई गाड़ी को साफ़ कर रहा है, गाड़ी को क्लीन कर रहा है, देखें। और गाड़ी क्लीन करने के बाद फिर इधर खाना खाते हैं। सामने एक रेस्टोरेंट है, ये वाला हाजी साहब वाला, इस जगह में डिस्कवरी गार्डन में। और खाना खाने के बाद फिर हम लोग जाएंगे काम पर। पिकअप करना है 3:30 पे अलबर्शा से, नोवी तल होटल से। सो व्यूअर्स, मैंने गाड़ी भाई को दे दी है। गाड़ी बंगाली भाई क्लीन कर रहा है, मतलब वॉश कर रहा है। फिर मैंने कहा मैं जब तक खाना खा लेता हूँ, आपको डिस्कवरी गार्डन का व्यू दिखाता हूँ मैं। ये देखें, एक तो यहाँ पर पार्किंग फ्री है इस एरिया में, बहुत ही प्यारा, बहुत ही ज़बरदस्त व्यू है फ्रेंड्स। और आप लोग देख सकते हैं ये हमारे पाकिस्तानी भाई बाइक राइडर बैठे हैं, ये बाइक खड़े हैं। और ये रेस्टोरेंट है हाजी साहब, ये वाला। और मैं खाना खाने जा रहा हूँ उधर, एक और दूसरा रेस्टोरेंट है, वो भी पाकिस्तानी है, अच्छा सा है, क्योंकि मैं उससे पहले खाना खा चुका हूँ 2-4 बार। बड़ा मज़े का बनाते हैं, बस वो खा। सो व्यूअर्स, तो देख सकते हैं हमारी प्यारी सी सलाद आ गई है, जिसको खाना है आ गया। अभी खाना नहीं आया, सलाद आ गया, हम लोग सलाद खाते हैं। और देख सकते हो ये मटन कढ़ाई आ गई है, सरहद दरबार की बड़ी VIP। और यहाँ हम इसको ट्राई करते हैं और खाते हैं। माशाल्लाह बहुत ही प्यारा बना हुआ है, बड़ा मज़े की खाना है फ्रेंड। वाह, ठंडा खाना खाए, खाना खाने के बाद ठंडा ना पिए, पेप्सी या ड्यू, मज़ा भी नहीं आता। अभी मैं ढूंढ रहा हूँ, मुझे ड्यू नहीं मिल रही, तो चल ये वाले पेप्सी पिएँ या 7 स्प्राइट पिएँ। फ्रेंड्स आप बताएं, मुझे ये पेप्सी अच्छी लगती है। तो फ्रेंड्स आपको मज़े की बात बताऊँ, जब बचपन में ये लेने जाते थे ना पाकिस्तान में, 20 रुपए 30 रुपए रखते थे, बोलते थे ये ले जाओ घर, पियो, पीने के बाद खाली लेकर वापस आओ। लेकिन यहाँ में दुबई में ऐसा नहीं है, इसको पियो, पीने के बाद इसको डस्ट में फेंक दो। गार्डन आने के ना 3 फ़ायदे हो गए। नंबर 1 पार्किंग फ्री थी, नंबर 2 गाड़ी वॉश हो गई, नंबर 3 खाना भी खा लिया। बहुत ही। और ये जो हमारा एरिया सामने जो मेरा लेक्स टावर ना, वहाँ पे पार्किंग भी महंगी है, खाना भी महंगा है और गाड़ी वॉश भी महंगी है। तो इसलिए 5 मिनट का रास्ता है हमारे घर से इसका डिस्कवरी गार्डन का। सो व्यूअर, तो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि गाड़ी हमारी माशाल्लाह भाई अभी भी वॉश कर रहा है, अभी एंड के मरहल पे है। मुझे आधा घंटा हो गया, खाना खा के आया हूँ, खाना खाने गया था सॉरी। देखें माशाल्लाह गाड़ी की लुक भी चेंज हो गई है। जैसे हम लोग नए कपड़े पहन लेते हैं, वैसे गाड़ी वॉश होने से VIP प्यारी बन जाती है। और ये देखें साथ में ये गाड़ी खड़ी है ब्लैक किसी की, ये भी डस्ट है। अभी फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हो माशाल्लाह गाड़ी VIP हो गई है।
अल्हम्दुलिल्लाह जब से मैं इस बंधु भाई से गाड़ी वॉश करवाने आता हूँ ना, आज उसने हक अदा किया गाड़ी वॉश करने का। बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही वीआईपी गाड़ी धोई और मज़ा आ गया। अभी मैं रेडी हूँ माशाल्लाह काम पे जाने के लिए। मेरा जो काम है अलबरशा से है। अलबरशा यहाँ से अराउंड 20-25 मिनट लगेंगे। चलते हैं 3:30 पे हमारा पिकअप है, गेस्ट उठाने हैं। और एक ही पिकअप है, प्राइवेट गाड़ी है, यहाँ से उठाना है और फिर जाना है काम पे। तो फ्रेंड्स अभी मैं अल्हम्दुलिल्लाह अपनी लोकेशन पे आ गया हूँ। जो मेरा पिकअप है 3:30 पे है। अभी मेरे पास टाइम हो रहा है 3:20। 10 मिनट अभी बाकी हैं और मैंने गाड़ी पार्किंग लगा ली है अपनी। और मैं आप लोगों को ये दिखाऊँ, ये रहा सामने होटल। यहाँ से इस होटल से हमारा पिकअप है, तो हम उसके सामने गाड़ी पार्किंग लगा के खड़े हैं। देखें ब्यूटीफुल व्यू अलबरशा। और इस तरफ यहाँ पे सामने एमरेस्ट मॉल है फ्रेंड्स। अभी आप लोग देख सकते हो, हम लोग गेस्ट को लेकर आ गए थे वहाँ से अलबरशा से अपने पॉइंट पर। और इधर ये पॉइंट है हमारा। हम लोग यहाँ पर आकर गाड़ियाँ रोकते हैं ये सब, और ये क्रॉस करेंगे लाइन। उसके बाद दूसरी गाड़ी उधर हमारा वेट कर रही है, जो हमें भी उठाएगी साथ में गेस्ट को भी। देखें काफ़ी गाड़ियाँ फ्रेंड्स। तो अभी हम लोग गाड़ी में बैठ रहे हैं। इधर ये पॉइंट है हमारा इस तरफ, और ये सब गेस्ट लोग लाइन में खड़े हैं, गाड़ी का वेट कर रहे हैं ये वाले पॉइंट पे से। ठीक है, जब ड्राइव करता है उसका जो है कॉन्फिडेंस अलग होता है। जैसे मैं भी अबे कुछ नहीं है, अब ऐसे सोचो हॉलिडे विलेज का जो अपना स्लोप आता है इंजनापुरा वाला, वही है। If you're comfortable, do whatever. Oh yeah. फालतू करे साथी। You can't crush me. I can crush you. I'm into 10 times of you. How you crush? Oh yeah, this is a big one. Oh my god, oh yeah. तो फ्रेंड्स अभी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी सफारी भी हो गई है। सफारी के बाद अभी हम लोग इधर कैंप में आए हैं। हमें गाड़ी ने यहाँ पे उतारा है इस जगह में। ये सामने कैंप का एंट्रेंस है, अंदर जाएंगे और अंदर का भी आप लोगों को व्यू दिखाएंगे। इसको आप भी हमारे साथ बने रहो, रहना कैंप। फ्रेंड्स अभी आप लोग देख सकते हैं, हम लोग अभी कैंप के अंदर इंटर हो गए। अभी तो खाली है। तो अभी ये इधर सामने खजूर और कॉफ़ी, अरबिक डेट्स, और ये सामने वहाँ बैली डांस होता है। अभी गेस्ट स्टार्ट हो रहे हैं आने के लिए इधर। जब फुल आ जाएंगे तब देखना कितना मज़ा आता है इधर फ्रेंड्स। ये प्रीमियम साइड है और ये स्टैंडर्ड साइड है, नॉर्मल। तो फ्रेंड्स अभी जो मेरे गेस्ट थे ना, उनकी प्रीमियम बुकिंग थी, तो मैंने उनको बिठा दिया प्रीमियम में। ये एरिया प्रीमियम का है सब के सब। अभी गेस्ट आ रहे हैं। ये हमारा कुलीग है ये वाला, और ये बाड़ है सामने, और ये तो और प्राइवेट है, ये महंगा है। ये वीआईपी एरिया है फ्रेंड्स। सो व्यूअर, तो मैं आपको बताता चलूँ, यहाँ पे जो कैमल राइड है ये सामने, और ये लाइन के अंदर है। ये फ्री है हमारे उसके अंदर होती है, पैकेज के अंदर। और ये कैमल बैठे हैं, ये उधर बाहर जाते हैं, जैसे वो जा रहे हैं वैसा इनका 100 दिरहम चार्ज होता है फ्रेंड्स। अगर किसी को करना है तो वो जुल्कादर भाई के साथ कर सकता है। सो व्यूअर्स अभी देख सकते हैं, ये अभी कैमल राइड शुरू हो रही है। अभी एक कैमल को उठाएगा तो साथ वाले 5-6 भी उठ जाएंगे अपने आप। देखें अभी ये उठा रहा है, एक एक करके सब उठेंगे माशाल्लाह। कैमल राइड देखें, ज़बरदस्त। अभी ये सब अपने आप उठ गए, और ये एक इन सबको एक राउंड देगा इस लाइन के अंदर, और ये बाकी सब लोग इसका वेट कर रहे हैं कैमल राइड करने के लिए फ्रेंड्स। देख सकते हैं अभी जा रहा है। अभी ये वापस उधर जाकर बैठेगा तो इनकी राइड ख़त्म हो जाएगी। देख सकते हैं फ्रेंड्स।
जरूर